ज्यादा IAS PCS विद्यापति की रचना है हम। रेणु की कहानी दे दी, दिनकर की कविता है हम। कभी सांचे में ढल जाते हैं, कभी खुद सांचा बन जाते हैं। कभी चट्टानों से टकरा के झरना हम नया बहाते हैं। गुरु गोविंद सिंह का साहस, गुरु गोविंद सिंह का साहस